नमस्कार दोस्तों, आज देखेंगे Lenovo फ़ोन है, उसका कुछ प्रॉब्लम है, चार्जिंग का इशू आ रहा है। तो ये चार्जिंग इशू कैसे सॉल्व होएगा ये तो अपन मोबाइल खोलने के बाद ही पता चलेगा। ये ऑन हो रहा है, मैं चेक करता हूँ इसमें चार्जिंग कैसा इशू आ रहा है, चार्जिंग हो रहा है नहीं हो रहा है, कुछ कनेक्शन लूज है क्या है वो तो खोलने के बाद पता चलेगा। फिलहाल मैं चार्ज लगाया हूँ, चार्जिंग हो रही है, पकड़ रहा है छोड़ रहा है चार्ज। कनेक्शन लूज से या कनेक्टर में प्रॉब्लम है वो तो खोलने के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ। तो अपने को सबसे पहले स्क्रूड्राइवर की ज़रूरत है। तो इस चारों तरफ से नट बोल्ट है, नट बोल्ट पूरा खोलना पड़ेगा आपको, नट बोलो स्क्रू बोलो। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, आपको कुछ मोबाइल में तकलीफ है, कुछ आपके मोबाइल में प्रॉब्लम रहे तो मुझे कमेंट में बताएं। पूरा टूटा हुआ है, पूरा डैमेज है मोबाइल। पूरा डैमेज है, कहाँ से खोलो कैसे खोलो इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। पूरा डैमेज है इसका, पूरा मोबाइल डैमेज है। आगे बैठो दोस्तों। यूट्यूब बना रहे? हाँ, एक टेलर का पड़ा है, बोलता चेक कर। सामान हाँ, लीगल है। ये इसने दिया फ़ोन है ऐसे में क्या हुआ? चार्जिंग बहुत स्लो हो रहा है और ये कुछ खाली LED आ रही है, बाकी कुछ नहीं आ रहा। आके क्या हो? हाँ, तकलूफ तकलीफ। कीबोर्ड का बंदोबस्त कर दे रहे यार। कर देगा कर देगा। नहीं है
कुछ थोड़ा हार्ड है और आयरन भी बराबर नहीं मेरे ख्याल से। इस प्रकार से हमारा बोर्ड खुला है। ये कम्प्लीटली बोर्ड निकल गया। ये सब साइड सब कोई जरूरत नहीं बीच में। अब इसमें यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टर पूरा सड़ गया है यहाँ से। ये कनेक्टर तो पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। ये कनेक्टर पूरा निकालने का है। पैसा देगा कि नहीं आंडू? थोड़ा बहुत तो लेगा। जल्दी कर, निकाल उसको। नहीं हुआ अभी तक। मेरा फ्लोर बहुत जल्दी हिट होता है। प्लग डाल के निकाल दे। इस प्रकार से निकालेंगे कनेक्टर। ये निकल चुका है। निकाल दिया ना कनेक्टर? हाँ बंद करना ब्लोअर। हो गया ना ऊपर से बंद। अंदर एयर रहेगा ना लेकिन क्या? फ्लोर में। नहीं, वो मार देने का फट से। बहुत हीट होता है। दोस्तों ये हम थोड़ा इसको रिसोल्डर कर दे कनेक्टर निकालने के बाद में। छोटा आयरन से करें ताकि बराबर रिसोल्ट हो। हेलो कॉल रहा कभी तेरा फोन बना रहा, मैं यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा हूँ। वही तो करो। तो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब की हो जाती, फोन बीच में आ जाते हैं। थोड़ा पेस्ट ज़्यादा डालना रहता है। कोई दिक्कत नहीं रहेगा, फोन आएगा ना। 9920764912।
आएगा बस। हाँ तो इसके लिए सर मैं बोला मेरे जानकारी नहीं, आपसे सलाह लेना आपसे बात करना। आया क्या? गाड़ी भी लगाना रोड पे। जो मुझे इधर दबा दो, बस इधर चलने को दबा। आया सर, एक बार लगा के देख लीजिए, फोन आ रहा है। ऐसे कैसे जाएगा? नहीं जाएगा ना? जाएगा? हाँ यार सर, गया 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 वो 2 घंटा। ये हो गया पूरा रिसोर्टर हो चुका है दोस्तों। कितना बड़ा है वो देखो, हिसाब तो है क्या नहीं? 15 बड़ा। कितने का चेक बना है पूरा ये उसका? कल का बना है। कल का बोल रहा हूँ, आज का। जो चेक करने का है कैसे अपना काम हुआ नहीं हुआ, प्रॉब्लम सॉल्व हुआ नहीं हुआ। चेक ही बंद कर दे, बोतल में क्या करते कोई ध्यान ही नहीं देता है। तो उसको पैसा मैं क्या दे दिया? तो इस पे ध्यान नहीं देना, खाली वो परवेश वाले को भी ध्यान देना, ठीक है? हाँ। बताया उसको, फोटो खींच के भेजा। क्या बोल रहा हो? मोहन भाई आपका आवाज़ आ जाएगा। हाँ? तो नहीं आया तो बोलना, देखना लेजर में दिखा रहा है। जम रहा है तो ठीक है। नहीं तो बंद कर दे, बोलना बंद कर दे सीधा। ये इतना झंझट रहेगा तो नहीं, मदद भाई अपने को नहीं पसंद है, सीधा बोल दो। क्लियर वाले से बात कर लेता हूँ। मिलते बैठेगा और तेरे को भी बोलता हूँ, चूतिया ग्राउंड फिगर ही लिया कर। आज भोसड़े ने कितना डाला बैलेंस तेरे को बता दो, स्क्रीनशॉट लेके रखता हूँ। तेरे को मैं बोला ना दोस्तों बात थोड़ा डिस्टर्ब भी हो रहा है आवाज़ में, सॉरी। क्या हिसाब से डाला? 3,195, मतलब 3,000 बोला था। तो उधर लिख के रख 3,000 डाला करके। और मगजमारी छोड़, तेरा नंबर रजिस्टर्ड करा, लगा नीलेश को फोन अब भी। मेरे में से हटा ही दे। तो दोस्तों फिट हो गया पूरा। अब इसको चेक करने का है कि चार्ज हो रहा है, अपना फ़ोन नहीं हो रहा है। फिर उसको पैक करेंगे। ऐसे कुछ सॉर्टिंग हो रहा है।
कुछ इस तरह से अपन चार्ज कर रहे हैं, हो रहा है नहीं हो रहा, ऑन होने के बाद पता चलेगा। हाँ भाई, हाँ ले जा ना। तो चार्जिंग हो रही है, डन। तो दोस्तों सक्सेसफुल हो गया है, और अच्छा चला तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आगे जाके फॉरवर्ड करें, ताकि हर मोबाइल किसी का प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट में बताएं कि किसका मोबाइल में क्या प्रॉब्लम है, नहीं प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ सर। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आगे जाके ज़्यादा से शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।